एंड्रॉइड कंप्यूटर टेक गुलशन बात कर रहा हूँ। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम माई रिंगटोन मेकर एप्लीकेशन देखने वाले हैं। ये फ़ोन में अलग नाम से इंस्टॉल होती है प्ले स्टोर पर। ये रिंगटोन मेकर के नाम से होती है माई रिंगटोन मेकर, माई नेम रिंगटोन मेकर सॉरी, ऐसे ही कुछ होता है प्ले स्टोर पर। फ़िलहाल तो मुझे याद नहीं है क्या होता है प्ले स्टोर पर इसका नाम, लेकिन चिंता मत कीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, इस एप्लीकेशन को। तो चलिए ट्यूटोरियल शुरू करते हैं। सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को और बेल आइकन को जोर से प्रेस कीजिएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, अच्छी लगे तो शेयर कीजिएगा, और अगर ना अच्छी लगे तो डिसलाइक कीजिएगा। लेकिन डिसलाइक करने का कारण कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर मैं ओपन करता हूँ एप्लीकेशन। ये फ़ोन में माई नेम रिंगटोन सेव होती है। सॉरी, इंटरनेट कनेक्शन मैंने नहीं किया है, मैंने ऑन कर लिया है। ओपन हो रहा है। Stop recording. My name ringtone. Toto. Web view. My ये name ऐड आ गई है, ओपन तो हो चुकी है। Hilo Holdings Limited. ये ऐड आ गई Web थी। view. Hilo. मैं क्लोज करता हूँ ऐड को। Toto. ये Create. ओपन हो चुकी है। अब आपको सबसे पहले मैं ऑप्शन दिखा देता हूँ। सबसे पहले है Toto. Create ringtone. क्रिएट रिंगटोन, Toto. Saved ringtone. सेव्ड रिंगटोन, Toto. Select language. सिलेक्ट लैंग्वेजेस है, Toto. Privacy policy. प्राइवेसी पॉलिसी Double है ये, tap. Web view. ठीक है। ये उसके Toto. बाद Private. ऐड है, Web view. आ जाएगी। तो Toto. हमें सबसे पहले जाना है Toto. Create ringtone. क्रिएट रिंगटोन। Navigate up. चलिए मैं यहाँ पर चला गया। Select prefix. Enter name. पर प्रीफिक्स सेलेक्ट करने को कह रहा है और साथ में नेम एंटर Select prefix. प्रीफिक्स है ये। Drop down menu. None. ये ड्रॉप डाउन मेन्यू, इसमें आपको दिखा देता हूँ कौन कौन से हैं। 21 items. Hey. Hi. Mr. Miss. Doctor. Dear. Excuse me. Officer. Detective. Colonel. Chief. What's up? Hi handsome. Hi beautiful. My love. Hi mom. Hi dad. Hi sis. Hi brother. Hi cousin. Stop recording. इतने सारे यहाँ से मैं ले लेता हूँ एक। Doctor. Miss. Mr. Hi. Hey. Hi. हाय चूज Hi. करता हूँ, Drop हाय down ले लिया menu. मैंने। Enter name. Enter name. नेम कर End of field. एंटर करने का रहा है ये। G. G. Close features. I. O. I. U. U. R. R. Gur. F. D. S. F. D. S. S. G. H. H. A. A. N. Stop record. M. N. N. Gershon. मैंने यहाँ पर अपना नेम एंटर कर दिया है। Next. नेक्स्ट करता हूँ। Open features. Navigate up. Select or enter postfix text. ये एक है Enter यहाँ पर postfix भी text or select postfix. Edit box. एंटर भी कर Double tap सकते to हैं और enter. आप सेलेक्ट भी Someone कर is calling सकते you. हैं। In list. ये देखिए 23. I am your grandfather. I am your friends. I am your daddy. I am your mom. I am your sister. I am your brother. My love, please pick up my. Hey sister. My love, please pick up my call. यहाँ पर हम Double tap to इनमें activate. से एक सिलेक्ट करने Hey वाले हैं। sister, pick up my call. Hey, answer my call. Please answer me. Can you answer my call? Hey, pick up this call. I am waiting your response. Hi bro, I am calling you. Please pick up my call. Hey, pick up my call. Hey, Obama calling you. Hey, Modi calling you. Hey, Kohli calling. Hey, Miss Dhoni calling you. Hey, your best friend call. I am your grandmother. Next. इतने सारे यहाँ पर हैं। Hey, pick up my call. Please pick up my call. Hi bro, I am calling. Please pick up my call. प्लीज पिक अप माई कॉल, यहाँ पर मैंने सेलेक्ट किया। 4 minutes. Stop. Next. नेक्स्ट किया ऐसे भी। Web आप view. देखिए My name ringtone. यहाँ पर ऐड आ गई बीच में। Navigate up. Select Navigate up. language. लैंग्वेज English. In list. English. 7 items. Chinese. चाइनीज, French. फ्रेंच, German. जर्मन, Italian. इटालियन, Japanese. जापानी, Korean. कोरियन। Okay. इतनी Korean. लैंग्वेज है। यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता Chinese. English. हूँ। इंग्लिश सेलेक्ट किया मैंने। 4 minutes. Stop. Okay. Button. ओके कर देता हूँ इसे, आप देखिए। Navigate up. Button. Create ringtone. Toto. Play ringtone. प्ले करके देखिए। Gershon, please pick up my call. ये देखिए, Toto. Save ringtone. सेव कर सकते हैं Toto. इसे। Set as ringtone. यहाँ पर अपनी रिंगटोन पर सेट कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से आप रिंगटोन क्रिएट कर सकते हैं। Saved ringtone. सेव्ड रिंगटोन में जो आपने Web view. सेव My करके name रखी ringtone. होंगी ऐड आ गई फिर से। Navigate up.
Saved ringtone. No saved ringtones found. मैंने Stop कोई recording. रिंगटोन अभी तक सेव नहीं किया, वो तो मैंने क्रिएट ही की थी। Select language. और लैंग्वेज देख लेते हैं। Navigate. Select English. In list. 7 Chinese. French. German. Italian. Japanese. Korean. Okay. यहाँ से आप लैंग्वेज सेलेक्ट करके ओके कर सकते हैं इसे। Web view. My name यार ringtone. बहुत आते हैं इसमें, Toto. Privacy तो ये policy. इसकी Web view. प्रॉब्लम है। ठीक है, प्राइवेसी पॉलिसी है आखिर में। Do you have 1 moment? How much do you like this app? Rate app. मैंने एक बार बैक किया तो ये कह रहा है कि आप मुझे रेट करना चाहते हैं क्या। Ask me later. ये Button. देखिए, Confirm. Button. मैं Ask me. इसे आस्क Web लेटर view. कर My देता हूँ। name ringtone. ऐड आ गई, फिर से बैक करते हैं। GeoChat. जी। System launcher. इस एप्लीकेशन को 5 minutes. आप इस 46. तरीके से Stop यूज़ recording. कर सकते हैं। आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा है, तो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और साथ में अगर वीडियो ना अच्छा लगे तो डिसलाइक कीजिए, लेकिन डिसलाइक करने से पहले कमेंट बॉक्स में क्या कमी रही इस वीडियो में आप ज़रूर बताएं, ठीक है। और अगर आप कुछ सजेशन देना चाहते हैं तो भी आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों आज का ये वीडियो देखने के लिए।